हैदराबादी कहावत है कि अंदर मिट्टी ऊपर चुनना एक बार फिर सच साबित होता दिखाई दे रहा है। पुराने शहर हैदराबाद का कदीम डबिलपुरा ब्रिज की खस्ता हालत ने बल्दियाती निजाम की कारकर्दगी को बेनकाब कर दिया। तफसीलात के मुताबिक डबिलपुरा ब्रिज के रेलिंग शदीद जंग आलूद हो चुकी है और कई मुकामात पर डराने पड़ गई है। बाज़ हिस्सों में रेलिंग कमजोर होकर टूटने के करीब पहुंच गई है, जो किसी भी वक्त बड़े हादसे का सबब बन सकती है। पैदल चलने वालों के लिए बनाए गए फुटपाथ की हालत भी निहायत अबतर हो चुकी है। टाइल्स टूटकर बिखर चुके हैं और जगह जगह गड्ढे पड़ गए हैं, जिसके बाद राहगीरों को शदीद मुश्किलात का सामना है। बुजुर्ग अफराद, खवातीन और बच्चों के लिए यह रास्ता खास तौर पर खतरनाक बन चुका है। खूबसूरती के नाम पर रखे गए गमले टूट फूट का शिकार हो गए हैं, जबकि पौधे सुकड़ चुके हैं, मगर मुतालिका हुकाम की जानिब से कोई संजीदा इकदाम नजर नहीं आ रहे हैं। सिर्फ ऊपरी सतह पर रंग व रोगन करके असल मसाइल को छुपाने की कोशिश की जा रही है, जो इस कहावत की मुकम्मल अक्कासी करता है कि हैदराबाद नगीना अंदर मिट्टी ऊपर चुनना। मुकामी शहरियों ने शदीद बरहमी का इजहार करते हुए मुतालबा किया है कि फौरी तौर पर डबिलपुरा ब्रिज की मुकम्मल मरम्मत, रेलिंग की मजबूती और फुटपाथ की दुरुस्तगी को यकीनी बनाया जाए, ताकि अवाम को महफूज आमद व रफ्त की सहूलत फराहम हो सके और किसी मुमकिन हादसे से बचा जा सके। पेश है इस खुसूस में यहाँ के कुछ झलकियाँ। ब्यूरो रिपोर्ट siasat.com।